अभी प्रीति प्लीज़ पिक अप द फोन। अभी प्रीति आपका फ़ोन कब से बज रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। अभी प्रीति आपके चाहने वाले की कॉल आई है, प्लीज़ उठाइएगा। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एम पॉइंट टीवी। आज की इस वीडियो में लेकर आया था अभी प्रीति नाम की रिंगटोन। आपने कमेंट किया था कि अभी प्रीति नाम की रिंगटोन लेकर आऊँ, तो आज आ गया था रिंगटोन। आपके स्पेलिंग भी रिवाइज करते हैं, ABHIPRITI अभी प्रीति। तो अच्छे स्पेलिंग थे अपने नाम के, तो आप ही जाएंगे तो बताइएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।